गंजमाळ येथील पंचशेर नगरमध्ये विद्यार्थी आणि त्यांच्या माता पालकांसाठी मेरे गरीब नवाज प्रश्न मंजुषा स्पर्धेचं आयोजन करण्यात आलं होतं परवाज वेलफेअर सोसायटी आणि मदरसा फैजानी गरीब नवाज यांच्या विद्यमाने आयोजित या कार्यक्रमामध्ये विशेष प्राविण्य मिळविणाऱ्या विद्यार्थ्यांना तसंच त्यांच्या पालकांना सन्मानचिन्ह पदक आणि प्रशस्तीपत्रक देऊन गौरविण्यात आलं यावेळी करिअर काउन्सलर आणि मोटिवेशनल स्पीकर आसिफ शेख यांनी विद्यार्थ्यांना आणि त्यांच्या पालकांना शिक्षणाचं महत्त्व तसंच पालकांची भूमिका यावर मार्गदर्शन केलं पालकांनी आपल्या पाल्यावर बालपणीत लक्ष द्यायला हवे इतर अनावश्यक खर्च टाळून शिक्षणावर पुरेसा खर्च केल्यास मुलांचे भवितव्य उज्ज्वल होईल असं प्रतिपादन त्यांनी केलं फैजाने अवलिया फाउंडेशनचे ॲडव्होकेट नाजीम काजी यांनीही विद्यार्थ्यांना मार्गदर्शन केलं लेकिन जो लोग अगर कुछ नहीं कर रहे हैं तो उनके लिए मैं एक तरीका बताऊं आपको कि आप किस तरीके से अपने बच्चों पे मेहनत कर सकते हैं पहली बात तो आप ये याद रखें कि इल्म हासिल करना कितना ज़रूरी है जिसे मैंने सैद शरीफ साहब हजरत ने बताया कि जो आयत नाजिल हुई थी तो उसका मतलब पढ़िए लेकिन इसका सिर्फ ये मतलब नहीं कि दीनी इल्म लीजिए आप दुनियावी सारा इल्म हासिल करना है पहले जो मौलमात बनते थे ना आलिम बनते थे या मोलमा बनते थे जो पहले नौ नौ दस दस साल और मैंने उस दिन कहाँ पर सुना सोलह साल लगे उनको लेकिन उस कोर्स के अंदर दुनियावी नॉ दुनियावी नॉलेज भी दिया जा, जाता था उसके अंदर तो दुनिया में आपको ज़िंदगी बसर करते हुए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है तो वो सारी टेक्नोलॉजी वो सारे तुम्हारे तरीके वो भी बताए जाते थे तो मतलब ये है कि सिर्फ दीनी इल्म नहीं बल्कि दुनियावी इल्म भी जो जायज़ है वो हमें हासिल करना चाहिए ये नहीं कि ब्यूटी पार्लर को उन नहीं जहाँ पर जायज़ नहीं ये कुछ हराम चीज़ें कुछ आ रही है फिल्म इंडस्ट्री की कुछ चीज़ें अगर आ रही हैं वहाँ पर नाचने गाने वाली बातें आ रही हैं तो उसको हमें नहीं करना है लेकिन जो प्रोफेशन जायज़ है वहाँ पर हमें जरूर आगे बढ़ना है तो माँ का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट होता है अभी पेरेंट्स का मतलब तो माँ और बाप दोनों होते हैं यहाँ पे अभी फादर्स नहीं है तो बेचारी माएँ जो हमेशा जद्दोजहद करते हैं अपने बच्चों के लिए वही मौजूद है तो बहुत बड़ी बात है लेकिन क्योंकि आप घर की जो है तो घर की आपकी पूरी जिम्मेदारी आपके ऊपर होती है है ना और आप उसको अच्छी तरीके से अंजाम भी दे रहे होंगे ऐसे में उम्मीद करता हूँ मैं ऐसे समझ रहा हूँ लेकिन जो लोग अगर थोड़ा नहीं समझ पा रहे होंगे तो उससे गुजारिश है कि उन से कि अपने बच्चियों पर और बच्चों के ऊपर तवज्जो तो आप खास तौर पर दीजिए आगे जब भी कोई पढ़ाई की कोई प्रॉब्लम हो किसी को अगर पैसे की पैसे की वजह से कोई बच्चा अगर इल्म हासिल नहीं कर पा रहा है तो उसके लिए गाइडेंस के लिए आसिफ सर मौजूद है वो भाई से कहिए हम अगर हमारे से जितना हो सके मदद करेंगे आगे भी अगर अगर कोई बच्चा आगे बढ़ना चाहता है तो यूपीएससी एमपीएससी तक आपका हम साथ देंगे ऐसा हम वादा करते हैं और आपको तमाम नए ख्वाहिशात के साथ आ, मैं एक बात मुझे ज़रा आखिरी इस वक्त कि यहाँ सिर्फ बच्चियाँ नज़र आ रही है तो अगर इसी तादाद में अगर लड़के नज़र आएंगे ना तो बहुत ज़्यादा खुशी होंगी तो जो लड़के कम हैं क्या ये बस्ती में लड़के कम ही है क्या ऐसा मैं जानना चाहूँगा कि तो बच्चे कहाँ गए लड़के कहाँ गए लड़के नज़र नहीं आ रहे चालीस गाँव गए हुए तो और नो कॉम्पिटिशन में भी एक भी बच्चा नहीं इसमें ये तीन बच्चियों में अगर एक लड़का नज़र आता तो ज़्यादा अच्छा है तो मेरी माँ बहनों से मौदे पाना गुजारिश है कि आपने लड़कियों को बहुत अच्छी तालीम दे रही है लड़कों को भी अच्छी तालीम दो लड़कों पे ध्यान दो बुनियादी बातें आप बच्चों को स्कूल में रेगुलर भेजो उनको पढ़ रहे कि नहीं देखो जरूरी नहीं है कि आप बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी हो बच्चे आ रहा है तो होमवर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है अगर आपको कोई डिफिकल्टी है तो आप उसके टीचर से मिलो उनके टीचर से डिस्कस करो कि हमारा बच्चा ये सब्जेक्ट में कम कमज़ोर नजर आ रहा है आप उस पर मेहनत लेंगे तो बच्चे भी आपके साथ दौड़ेंगे बच्चियाँ तो कर रही है हमारे पास मुबिन भाई जितने सौ बच्चे अगर अगर एप्लीकेशन आते हैं उसमें सत्तर लड़कियाँ होती हैं फिर बच्चे लोग बोलते हैं कि नहीं लड़कियाँ बहुत आगे जा रही हैं लड़के ऐसे हो रहे कुछ मामला फिर गलत होते हैं तो वो आप कोसते तो ये सबसे बड़ी जिम्मेदारी लड़कों की है कि वो लड़कियों से इतना कंपीट करें कि हर क्लास में अभी कुछ कुछ ऐसे कोर्सेज़ हैं कि वो कोर्सेज में लड़कियाँ ही रहती लड़के नहीं रहते तो हर क्लास में अपना बच्चा होना चाहिए लड़का भी होना चाहिए मैं आप तमाम को इसके साथ इस की बात की मुबारकबाद देता हूँ और ख्वाहिश करता हूँ कि आइंदा भी ऐसे मौके आएंगे और हमको रुझू किया जाएगा हम हाजिर रहेंगे वालेकुम तस्नीम नबीश तांबू इला प्रथम पारितोषिक देव सम्मानित करने तर सकीना आरिफ मंसूरी अन महेक रज्जावली चौधरी यना द्वितीय तर आयशा अब्दुल कादिर शेख इरा तृतीय आणि इतर मुलांना उत्तेजनार्थ बक्षीस देऊन सन्मानित करण्यात आलं कार्यक्रमाच्या यशस्वीतेसाठी मौलाना मेहमूद अमजदी निहाल तांबोळी सिकंदर शेख शाफी कुरेशी जुबेर पठान मुन्ना शेख अशरफ बागवान रऊफ बागवान जुबेर पठान सोनू पठान जुबेर शेख यांनी परिश्रम घेतले मौलाना सय्यद शरीफ यांनी कार्यक्रमाचं सूत्रसंचलन केलं संस्थेचे अध्यक्ष मुबिन मेमन यांनी उपस्थितांचे आभार मानले या कार्यक्रमास विद्यार्थी आणि पालकांचा मोठा प्रतिसाद लाभला सिकंदर बठान दिशानूज नाशिक